नमस्कार, मैं मनोज कुमार। दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे हाथ में है कफ सिरप। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस मौसम में गले में खराश, खांसी, जकड़न, चेस्ट में इन्फेक्शन और आप बहुत ज्यादा सांस की समस्या से परेशान हैं, तो मार्केट से लाइए झंडू का आयुर्वेदिक कफ सिरप। जी हाँ दोस्तों, 100 ml का ये बॉटल है और बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक प्रिपरेशन है। अगर आपको बहुत ज्यादा गले में खराश है, गले में दर्द है, तो इसका उपयोग आप 2-2 चम्मच सुबह, दोपहर, रात 3 बार कर सकते हैं। और दोस्तों, आपको और जल्दी रिजल्ट चाहिए तो आधा कप पानी में इसे उबाल करके 3 ढक्कन सिरप डालिए और उसे चाय की तरह पीजिए। बहुत जल्दी आपको आराम मिलेगा। और आइए हम बताते हैं, इस दवा को बनाने वाली कंपनी का नाम है इमामी लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, इमामी लिमिटेड इसे बनाती है और झंडू कंपनी इसे बेचती है। 100 ml का सिरप होता है और 115 रुपए मौजूदा समय में इसका MRP है। तो दोस्तों, खांसी की सबसे अच्छी दवा झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप।